अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है सुजुकी आल्टो की। इसमें मसला ये है कि ये गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही। आपको क्लस्टर मीटर में चेक इंजन की लाइट शो हो रही होगी। हम ये क्रैंक करते हैं, गाड़ी क्रैंक तो कर रही है मगर स्टार्ट नहीं हो रही। ये देखें, इसमें लाइट भी शो हो रही है। गाड़ी बड़ी अच्छी है, इनकी गाड़ी बहुत साफ़ सुथरी गाड़ी है, बड़ी जेन्युइन गाड़ी है, जेन्युइन गाड़ी है इनकी। बाहर से भी बहुत साफ़ है, अंदर से भी बहुत नीट एंड क्लीन है। अब इसको हम चेक करते हैं कि इसमें आखिर मसला है क्या। ये फ्यूज़ ओके है, ये वाला फ्यूज़ भी ओके है, ये वाला फ्यूज़ भी ओके है, ये वाला फ्यूज़ भी ओके है, ये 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 भी ओके। इसमें गाड़ी का फॉल्ट हमने ट्रेस कर लिया। इसमें जो मसला आ रहा था इसके कैम सेंसर का आ रहा था, ये हमने चेंज कर दिया इसका कैम सेंसर। अब करते हैं हम गाड़ी स्टार्ट। ये हमने गाड़ी का स्विच ऑन कर दिया, गाड़ी स्टार्ट करते हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। शोएब एंड सईद ऑटो कार केयर। अल्लाह हाफिज़।